हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपना यूट्यूब चैनल न्यूटन स्टडी वन में। तो चलिए आज इस वीडियो में चाल समय दूरी का जो भी वीडियो है ये पार्ट 3 वाली है। तो इसमें अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। बहुत धुआं क्वेश्चन लेकर आए हैं जो कि एसएससी सीजीएल तक के लेवल का क्वेश्चन इसमें मिलेगा आपको। तो इस वीडियो का पहला क्वेश्चन शुरू कर दें देर न करते हुए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो उसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए क्वेश्चन नंबर 1 शुरू करते हैं। इसमें का क्या कह रहा है कि 50 किलोमीटर चलने के बाद दुर्घटना के कारण एक रेलगाड़ी अपनी मूल गति के 4/5वीं गति पर चलती और एक स्टेशन पर पहुंचने में 45 मिनट का विलंब हो जाता है। यदि दुर्घटना जिस स्थान पर हुई वहां से 20 किलोमीटर की दूरी पर होती तो रेलगाड़ी 33 मिनट विलंब से पहुंचती। तो दोनों स्टेशनों की आपसी दूरी बताना है। अब मान लीजिए कि 2 स्टेशन है, एक स्टेशन ये हो गया और एक स्टेशन ये हो गया। ठीक, एक स्टेशन ये हो गया, एक स्टेशन वो हो गया, यानी स्टेशन नंबर 1 स्टेशन नंबर 2 हो गया। ठीक, तो चलिए ये कह रहा था कि जो दुर्घटना हुई है 50 किलोमीटर चलने के बाद हुई। तो मान लेते हैं हम यहाँ तक 50 किलोमीटर चल दिए इसमें। तो अब यहाँ से जो है 4/5 चाल से चल रहा है। दुर्घटना होने के बाद जो है उसका चाल 4/5 हो रहा है। इसका मतलब है कि 4 चाल से इधर सारा यहाँ के बाद जो भी चाल चलेगा 4 पॉइंट से चलेगा और इधर के जो पहले जो भी है चाल ये 5 पॉइंट से चला है। ठीक, ये मानक जो 4/5 कहा है इसके हिसाब से क्वेश्चन के हिसाब से हो रहा है। बस इतना आपको समझ आना चाहिए। देखिए यहाँ तक हो गया 50 किलोमीटर चलने के बाद मान लेते हैं यहाँ पे पॉइंट कुछ है ये मान लीजिए। और यहाँ पे अब आगे कह रहा है कि यदि जो है दुर्घटना जहाँ पर हुई है वहां से 20 किलोमीटर दूरी पर होती तो 33 मिनट विलंब से पहुंचता। अब देखिए दुर्घटना यहीं पे हो गई है। यहाँ पे क्या हो गया है एस एक्सीडेंट मान लीजिए, दुर्घटना यहाँ पे लिख लीजिए। ठीक, दुर्घटना यहाँ पे हो गई है तो यहाँ से अगर इसको जब यहाँ पे जाना है तो 45 मिनट का विलंब होता है। कितना? 45 मिनट का विलंब होता है। 45 मिनट के विलंब से ये पहुंच रही है यहाँ पे स्टेशन नंबर 2 पे। तो क्वेश्चन को आ रहा है कि अगर दुर्घटना 20 किलोमीटर आगे होती तो मान लेते हैं कि हम यहाँ से यहाँ तक 20 किलोमीटर यहाँ पे हो जाता है तो ये जो है 33 मिनट के विलंब से पहुंचती। तो अब यहाँ से यहाँ तक आने में इसको 33 मिनट का टाइम लगता है। ठीक, ये इतना क्वेश्चन को आ रहा है। देखिए स्टेशन 1 हो गया, स्टेशन 2 हो गया, यहाँ से दुर्घटना हो गई ये 50 किलोमीटर चलने के बाद। ठीक, अब यहाँ से जो दुर्घटना हो गई तो चाल जो है 4/5 हो गया। तो इसका मतलब ये होगा कि नीचे जो है टोटल चाल होता है यानी पहले वाला चाल होता है और ऊपर जो है 4/5 हो गया। इसका मतलब आपकी 4 चाल से चलेगा और उससे पहले 5 चाल से चलेगा। ठीक, तो अब आगे कहा था क्वेश्चन में 20 किलोमीटर आगे चलने के बाद दुर्घटना होती तो 35 मिनट की देर होती। अब अगर यहाँ पे हुई है तो 45 मिनट की देर हो रही है। तो आपसे क्वेश्चन में क्या पूछा है कि दोनों स्टेशनों के बीच की दूरी बताना है। तो पहले तो आपको एक दूरी दिख रही 50 किलोमीटर और दूसरी दिख रही है 20 किलोमीटर। ठीक, अब तीसरी दूरी जो है यहाँ से यहाँ तक की दूरी हमको फाइंड कर लेंगे तो हमको टोटल दूरी मिल जाएगी क्योंकि 50, 20, 70 और जो भी यहाँ पे निकलेगा इसका दूरी वो हो जाएगा। ठीक, तो आप पहले लिख सकते हैं 50 + 20 और आगे जो निकालेंगे हम उसको यहाँ पे जोड़ देंगे तो आपका राइट आंसर आ जाएगा। ठीक, तो देखिए यहाँ से अगर यहाँ तक हम आ रहे हैं और देखिए यहाँ से यहाँ तक जा रहे हैं तो 45 मिनट लग रहा है। यहाँ से यहाँ तक आने के बाद यहाँ से जा रहे हैं 33 मिनट का विलंब हो रहा है। ठीक, इसका मतलब है ये इसका डिफरेंट है जितना टाइम उतना देर में 20 किलोमीटर चला है। ठीक, तो 45 और 33 का जो डिफरेंट होगा 45 - 33 = 12 मिनट, यानी 12 मिनट में जो है ये कितनी किलोमीटर चली है 20 किलोमीटर। जो 12 मिनट का जो डिफरेंट आ रहा है 45 में से 33 घटाएंगे तो 12 मिनट का डिफरेंट आएगा जो कि 12 मिनट के डिफरेंट में ये 20 किलोमीटर चल रही है। इसका मतलब है कि 12 मिनट में कितना चली है 20 किलोमीटर। ठीक, तो हमको इसका पहले टोटल दूरी निकालने के लिए इसका चाल हमको पता होना चाहिए क्योंकि यहाँ पर कहीं भी क्वेश्चन में चाल नहीं दिया है। ठीक, तो जब हम चाल फाइंड कर लेंगे तो ये दूरी भी फाइंड कर लेंगे। ठीक, क्योंकि यहाँ से यहाँ तक जाने में 33 मिनट लगा है तो हमको ये टाइम मिला हुआ है कि 33 मिनट लगा है। ये जो 33 मिनट दिया है इससे हम दूरी फाइंड कर सकते हैं यहाँ से यहाँ तक कि कब जब हमको चाल पता हो। तो चाल पता करने के लिए देखिए कि हम यहाँ से यहाँ तक जो 12 मिनट का डिफरेंस था तो 12 मिनट में 20 किलोमीटर चल रहा है तो 60 मिनट में कितना चलेगा। कोई भी दूरी होती है अगर किलोमीटर प्रति घंटा होगा तो 60 मिनट यानी 60 मिनट में 1 घंटा, यानी 1 घंटे में कितने किलोमीटर चला वो पहले फाइंड करेंगे। तो 12 को हम 5 से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो 60 हो जाएगा। 60 मिनट यानी 1 घंटा कह सकते हैं। ठीक,
60 मिनट में कितना चलेगा, जब इसमें 5 से मल्टीप्लाई किया है तो इसमें भी 5 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो 100 किलोमीटर चलेगा। ठीक, अब देखिए जो 60 मिनट में ये 100 किलोमीटर चल रही है। ठीक, तो अब कह रहा है आपसे कि ये जो चाल जो यहाँ से यहाँ तक कितने मिनट में गई है, तो 33 मिनट में। ठीक, तो 33 मिनट में कितने किलोमीटर चलेगी ये आपको फाइंड करना है। ठीक, तो ये जब आप फाइंड करेंगे तो ये जो है यहाँ से यहाँ के बाद जो चाल चली है, 4 चाल चली है, इसका मतलब 100 किलोमीटर चाल, 100 किलोमीटर प्रति घंटा इसका चाल आ गया है। तो यहाँ से यहाँ तक 33 मिनट में कितने किलोमीटर जाएगी, देखिए 60 मिनट में 100 किलोमीटर जा रही है, तो हम फाइंड करेंगे 1 मिनट में कितने किलोमीटर जाएगी, 100/60। ठीक, तो 33 किलोमीटर में पूछा जाए आपसे तो 33 गुणे 100/60 कर लेंगे। ठीक, तो यहाँ से जो कट के आएगा आपका आंसर वही हो जाएगा आपका राइट आंसर इसमें जोड़ने के बाद। ठीक, अब देखिए ये 6 है, इसको काटेंगे 2 से और इसको काट देंगे तो 11 हो जाएगा, तो इस 2 से काटेंगे 10 को तो 5 हो जाएगा। अतः 11 गुणे 5 = 55 जो है 55 किलोमीटर जो है ये वाली जो है, यहाँ से मान लीजिए यहाँ से बी ए था तो यहाँ से बी मान लीजिए और यहाँ तक दूसरे स्टेशन तक सी मान लीजिए, तो BC = जो है 55 किलोमीटर आ गया। तो हम यहाँ पे जो 55 किलोमीटर जोड़ देंगे तो ये आपका राइट आंसर आ जाएगा 125 किलोमीटर। ठीक, देखिए 50 100 और 5 20 25 125 किलोमीटर जो है दोनों स्टेशनों के बीच की दूरी होगी। ये क्वेश्चन थोड़ा लंबा था लेकिन बहुत लाजवाब क्वेश्चन था, इसको रोक रोक के समझ कर कीजिएगा। देखिए ये टोटल जो आंसर हो जाएगा आपका 125 किलोमीटर हो जाएगा। क्यों, क्योंकि जो यहाँ से यहाँ तक के बीच की दूरी है 55 किलोमीटर है, इसको जोड़ेंगे ना जी, ये 50 दिया है, ये 20 दिया है, यहाँ से यहाँ तक निकाल कर जोड़ देंगे। अब यहाँ से यहाँ तक निकालने के लिए हम इसको चाल निकाले थे पहले, तो 12 मिनट में देखे कि हम 12 मिनट में 20 किलोमीटर चल रही है, तो 60 मिनट यानी 1 घंटे में कितना चलेगी, तो 60 मिनट में 100 किलोमीटर, तो 1 मिनट में निकालिए 100/60, तो हमको यहाँ से यहाँ तक जाने में 33 मिनट लगा है, तो 33 मिनट में कितना दूर जाएगी, हमको मिल गया यहाँ पे 55 किलोमीटर। तो ये 55 किलोमीटर जो है बी और सी की बीच की दूरी हो गई। अब इसको जोड़ दिए तो हमारा टोटल दूरी जो हो गया स्टेशन 1 से लेकर स्टेशन 2 के बीच की दूरी 125 किलोमीटर हो जाएगा, जो कि आपको ऑप्शन नंबर जो है डी में मिलेगा। तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। चलिए इसको मिटाने के बाद नेक्स्ट क्वेश्चन बता रहे हैं, तब तक स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि किसी 4 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चलने वाला एक व्यक्ति एक वर्गाकार खेत के विकर्ण के साथ साथ चलकर 3 मिनट में पार करता है। तो खेत का क्षेत्रफल बताना। देखिए कोई भी वर्ग होता है तो ऐसे होता है। ठीक, अब विकर्ण जो होगा ऐसे होगा। ठीक, तो कह रहा है कि जो विकर्ण है 4 मिनट में चल करके इसको पार कर देता है क्वेश्चन के हिसाब से। ठीक, तो उसका जो है खेत का क्षेत्रफल बताना है, पूरा क्षेत्रफल बताना है। ठीक, अब देखिए 4 मिनट में पार कर देता है, 3 मिनट में पार कर देता है, क्वेश्चन में दिया है 3 मिनट में पार करता है, और 4 किलोमीटर प्रति घंटा, चाल दे दिया है 4 किलोमीटर प्रति घंटा। ठीक, तो हमको पहले ये फाइंड करना होगा कि वर्ग का जो विकर्ण होता है क्या होता है, भुजा √2। तो हम भुजा मान लेते हैं 1 टाइम के लिए के, तो जो होगा k√2 हो जाएगा। ठीक, तो भुजा √2 होता है तो वर्ग का विकर्ण यानी यहाँ से यहाँ तक a से d तक मान लीजिए, b c a से c तक मान लीजिए, AC = भुजा √2 यानी भुजा √2 यानी भुजा के मान लिए और √2 = क्या होगा। अब देखिए 3 मिनट में यहाँ से यहाँ तक जो है यहाँ से यहाँ तक पहुँच गई है, तो 3 मिनट में कितना दूर जाएगी उसको निकालने के लिए क्या करेंगे, दूरी बराबर 4 गुणे समय। तो चाल जो है इसका 4 किलोमीटर प्रति घंटा है, तो 4 से मल्टीप्लाई करेंगे, लेकिन ये जो है हमारा मिनट है और चाल जो दिया है किलोमीटर प्रति घंटा में, तो इसको भी 60 से भाग करेंगे तो ये भी घंटा में आ जाएगा। तो इसे काटेंगे तो 15 हो जाएगा, से काटेंगे तो 5 हो जाएगा। अतः ये जो आ जाएगा 1/5 किलोमीटर आ जाएगा। अतः k√2 आ जाएगा जो हमारा 1/5 किलोमीटर, या इसको मीटर में बदलेंगे तो 1/5 को मल्टीप्लाई कर देंगे 1000 से। ठीक, तो 1000 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो 200 मीटर हो जाएगा। ठीक, तो अतः यहाँ से हम k का मान निकाल सकते हैं 200/√2। अब √2 से मल्टीप्लाई कर देंगे ऊपर नीचे तो ये हो जाएगा 2 नीचे हो जाएगा, 2 से इसको काट देंगे तो 100√2 हो जाएगा। तो जब हमारा k का मान 100√2 आ गया, इसका मतलब क्या, k जो है हमारा भुजा है, अब विकर्ण होता है भुजा √2 क्योंकि विकर्ण के रास्ते ही गया है, तो भुजा √2 में से हमारा भुजा का मान ये k आ गया, k का मान, और ये था k√2
k√2 जो विकर्ण होगा, अब भुजा था हमारा k, तो k का जब हमारा भुजा का मान आ गया 100√2, तो इसका क्षेत्रफल पूछा जाता है, क्या आप बता सकते हैं? क्षेत्रफल इक्वल टू होता है भुजा का स्क्वायर, तो k का स्क्वायर करेंगे तो 100√2 का स्क्वायर कर देंगे, 100√2 का स्क्वायर करेंगे तो कितना हो जाएगा? √2 का स्क्वायर करेंगे तो 2 हो जाएगा, इंटू 100 पे 2 बार गुणा करेंगे तो 4 जीरो हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका 20,000। ठीक, जो कि आपको ऑप्शन नंबर जो मिलेगा 20,000 मीटर स्क्वायर हो जाएगा। ठीक, ये आपका ऑप्शन नंबर जो है 20,000 मीटर स्क्वायर वाला ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है, जो कि आपका ऑप्शन नंबर ए राइट है। ठीक, तो इसको स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन बताते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन का कह रहा है एक रेलगाड़ी 132 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चल रही है। यदि रेलगाड़ी की लंबाई 110 मीटर हो तो इसे 165 मीटर लंबे प्लेटफार्म को पार करने में कितना समय लगेगा? देखिए रेलगाड़ी की लंबाई हो गई, तो उसको दिया गया है रेलगाड़ी की लंबाई 110 मीटर। ठीक, और प्लेटफार्म की लंबाई 165 मीटर, 165 मीटर। ठीक, अब देखिए चाल जो दिया है 132 किलोमीटर प्रति घंटे से चल रही है, तो प्लेटफार्म को पार करने में कितना समय लगेगा? देखिए जब कोई भी रेलगाड़ी है, ये हमारा एक प्लेटफार्म है और एक रेलगाड़ी है, ये इतनी लंबी रेलगाड़ी है, तो जब इस प्लेटफार्म को पार करेगी तो पूरी तरह पार करने के लिए एक तो प्लेटफार्म को पूरा पार करेगी, तो ये इसका जो लास्ट हिस्सा है ये यहाँ पे आना चाहिए। इसका मतलब ये हुआ ये रेलगाड़ी खुद को भी पार करेगी अपने आप को, मतलब जो इसका हिस्सा है यहाँ से ऐसे होना चाहिए। ठीक, तो इसका मतलब ये हुआ कि रेलगाड़ी जब अपने प्लेटफार्म को पार करेगी तो वो क्या करेगी? अपने लंबाई को भी पार करेगी और प्लेटफार्म की लंबाई को भी पार करेगी। इसका मतलब दोनों जुट जाएगा। ठीक, तो आप देखिए प्लेटफार्म को पार करने में उसको कितना समय लग रहा है, वही समय बताना है आपको। ठीक, तो देखिए रेलगाड़ी की जो हमारा चाल दिया हुआ है, तो ये प्लेटफार्म की लंबाई, ये रेलगाड़ी की लंबाई 110 हो गई, या प्लस प्लेटफार्म की लंबाई 165 हो गई। अब देखिए चाल हमको दिया है 132 किलोमीटर प्रति घंटा। ठीक, जबकि हमारा टाइम दिया है इसमें सेकंड में, तो इसको 32 किलोमीटर प्रति घंटा है, तो इसको मीटर प्रति सेकंड बदलने के लिए 5/18 से मल्टीप्लाई कर दें, तो 5 से मल्टीप्लाई कर देंगे नीचे, 18 से ऊपर कर देंगे। ठीक, तो इसको क्वेश्चन में लगाकर कर सकते हैं 18। ठीक, अब देखिए इसको काट सकते हैं हम 6 से, 6 दूनी 12, 6 दूनी 12 और 6 3 18। ठीक, ये 3 बार चला जाएगा। अब देखिए इसको और इसको जोड़ देंगे हम। ठीक, इसको इसको जोड़ देंगे, कितना हो जाएगा? 275 गुणे 3, 165 और 10, 110, 275 गुणे 3 अपन कितना हो जाएगा? 22 गुणे 5। ठीक, अब इस 5 से इसको काट देंगे तो 5 5 25 और 5 5 25। ठीक, 55 गुणे 3 अपन 22 हो जाएगा। इसको कर सकते हैं हम साल 55 गुणे 3 अपन 22। हम देखिए इससे इसको करेंगे तो 3 5 15, 3 5 15 1 16, 165/22, तो 22 आते 154 और 22 5 110। ठीक, तो ये हो जाएगा आपका राइट आंसर 7.5 सेकंड, जो कि आपको ऑप्शन नंबर में जो भी में दिया हो, आपका ऑप्शन नंबर बी में दिया है, तो इसका ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा 7.5 सेकंड। इसमें कुछ नहीं करना था, रेलगाड़ी की लंबाई और प्लेटफार्म की लंबाई जोड़ देना है और उसको 4 से भाग कर देना है। 4 जो है किलोमीटर प्रति घंटा में दिया हो तो उसको मीटर प्रति सेकंड में बदल देना है, और मीटर प्रति सेकंड में बदलने के लिए 5/18 से गुणा करते हैं, तो 5 से नीचे कर दिए, ऊपर 5/18 से गुणा किए थे तो 18 ऊपर चला गया। अब इसको सॉल्यूशन करने के बाद 7.5 सेकंड आ गया आपका राइट आंसर। धन्यवाद फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब कीजिए।